गुड मॉर्निंग दोस्तों, कुकिंग विद शक्ति में आपका स्वागत है। रेस्टोरेंट में, होटल्स में जब भी हम खाना खाते हैं तो मोहितो की डिमांड करते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत तरीके से बनाया जाता है। मैंने सोचा क्यों ना आज एक हेल्दी वाला मोहितो बनाया जाए। बहुत अच्छा है, बन भी जल्दी जाएगा और इतना आसान है कि आपके बच्चे कोई भी इसको बस 5 मिनट में बना लेगा। बस इसके लिए हमें क्या चाहिए, थोड़ा सा वाटरमेलन, पुदीना, नींबू और एक सही मेथड जिससे इसका एकदम परफेक्ट फ्लेवर आ जाएगा। दोस्तों मैंने इसे बहुत जल्दी सिर्फ 5 मिनट में बना लिया। आप भी इसको बनाइए। रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों जिन लोगों ने कर दिया है उनको बहुत थैंक यू, क्योंकि आप जो सब्सक्राइब करते हैं, कमेंट्स करते हैं, उससे मुझे बहुत प्रोत्साहन मिलता है और आसान आसान छोटे छोटे वीडियोज़ में दोस्तों अपनी रेसिपी लाने का मेरा मन रहता है और मैं वो लेकर भी आती हूँ। थोड़े से प्रोत्साहन से दोस्तों आपके से मुझे बहुत हौसला मिलता है। आइए बनाते हैं। मैंने आवश्यकता अनुसार एक बाउल में मैंने वाटरमेलन ले लिया, जिन्हें छोटा छोटा काटा और उनके बीज निकाल दिए। थोड़े से बीज रह गए हैं तो कोई बात नहीं। 2 से 3 नींबू का रस है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे ले सकते हैं। थोड़ा सा इसमें नींबू का रस ज़्यादा लगता है। फ्रेश पुदीने के पत्ते हैं, मिंट लीव्स हैं, आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश है, जिन्हें अच्छे से धो लिया है। मैंने अपने मिक्सर जार में सबसे पहले अपने जो वाटरमेलन थे उनको डाला और उसको क्रश कर लिया। ज़्यादा नहीं पीसना पड़ता, 6 से 7 सेकंड में हो जाता है। फिर पुदीने के पत्ते डाल दिए। दोस्तों पुदीने के पत्ते और वाटरमेलन साथ में नहीं, आप अलग अलग डालिए। इसके बाद 1 चम्मच मैंने नींबू का रस ऐड किया और फिर इसे मिक्सी के जार में 3 से 4 सेकंड के लिए जस्ट इसको विप किया है। इससे हमारे पुदीने के पत्ते अच्छे से क्रश हो जाएंगे और जो हमारे वाटरमेलन में पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाएगा। मैंने एक मोटी छलनी की सहायता से अपने इस पल्प को छान लिया है। दोस्तों कुछ लोग वाटरमेलन जूस में पुदीना ऊपर से डालते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा क्रश भी कर देती हूँ। आप इस तरह बनाइए, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसको छानने के बाद मैं थोड़ा चम्मच की सहायता से चलाया, थोड़ा सा पल्प अलग हो गया और थोड़ा सा दोस्तों जूस अलग हो गया। जूस अलग हो चुका है, पल्प अलग हो चुका है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप इस तरह बनाइए तो आपको पता चलेगा फ्लेवर कितना अच्छा है। मैंने चम्मच की सहायता से इसको थोड़ा सा चला लिया। आप चाहे तो इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग 1 पिंच थोड़ा सा सॉल्ट मिक्स कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको टेस्ट पसंद है तो ही मिक्स कीजिए, वरना ऐसे ही। मैंने अपने ग्लास में अपना जूस डाला और इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं 3/4 डालने के बाद में मैंने इसमें थोड़ा सा स्प्राइट यानी 1/4 अपना कोल्ड ड्रिंक ऐड किया है स्प्राइट का। आप चाहे तो फ्रेश सोडा भी ऐड कर सकते हैं, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। सोडा ऐड करने के बाद में मैंने हाथों से क्रश करके बचा हुआ पुदीना डाल दिया, थोड़े से वाटरमेलन के क्यूब्स ऐड कर दिए और एक नींबू था जिसे मैंने थोड़ा सा निचोड़ कर विद छिलके के साथ में उसी में डाल दिया। इसका जब ये सोडे में पुदीने के पत्ते और नींबू विद छिलका मिक्स होंगे, अपना फ्लेवर छोड़ेंगे, तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। दोस्तों फ्रेश लाइम मोहितो बन के तैयार है। किसी भी पार्टी के लिए, किसी भी डिनर के लिए, समर है लंच के लिए, आप इसमें अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग बहुत सारी आइस ऐड कर दीजिए और भी अच्छा लगेगा। फटाफट बन चुका है, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। अगली बार जब आप रेस्टोरेंट जाते हैं तो नॉर्मल मोहितो ना मंगाकर वाटरमेलन मोहितो दोस्तों ट्राई कीजिए। अगर नहीं मिलता है तो घर में बना लीजिए। कितना अच्छा, टेस्टी, हेल्दी और हाइजीनिक ड्रिंक बस के तैयार है। अगर आप बच्चों को कोल्ड ड्रिंक या फिर स्प्राइट, सोडा नहीं देना चाहते तो आप उन्हें बस ऐसे ही दे दीजिए। दोस्तों पुदीने और नींबू के फ्लेवर में ये बहुत अच्छा लगता है। बस इसे बनाकर नहीं रखना है, जब पीना है तब इसे फटाफट बना लीजिए। हम वाटरमेलन को भी दोस्तों फ्रिज में कट करके नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा बहुत होती है और ये कभी कभी नुकसान कर जाता है। इसीलिए फलों को ताज़ा ताज़ा काटिए, ताज़ा ही जूस बनाइए। अगली बार फिर मिलती हूँ एक और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों